अरे मैन पत्ता गोभी हो रे। ज्यादा देर फ्रिज में रखा जाए तो मेरी पट्टियां नरम और विल्टिंग हो जाती हैं, अंदर वाटरी हो जाता है और स्वाद डल हो जाता है रे। अरे मैन बैंगन हूं रे। ज्यादा देर फ्रिज में रखा जाए तो मेरी स्किन नरम और डल हो जाती है, अंदर के सेल्स वाटरी हो जाते हैं और मेरा स्वाद और कराकापन चला जाता है रे। अरे मैं खीरा हूं रे। फ्रिज में ज्यादा देर रखोगे ना तो मेरी स्किन नरम और डल हो जाती है, अंदर भी पानी ज्यादा हो जाता है और मेरा स्वाद और कराकापन चला जाता है रे।